ओए लाडले, मैं ताजा हूँ या नहीं चेक करना है। मुझे पानी में डाल दे, डूब गया तो ताजा, तैर गया तो खराब रे। ओए लाडले, फिर से मुझे फ्रिज में डाल दिया। कितनी बार समझाऊं रे, यहाँ ठंड में मेरा स्वाद मर जाता है। बाहर रख, तभी असली टेस्ट मिलेगा, समझा? ओए लाडले, मुझे प्याज के पास रखेगा तो गल जाऊंगा रे। उसकी गैस मेरे को बर्दाश्त नहीं होती। अलग रख, वरना जल्दी सड़ जाऊंगा, समझा? ओए लाडले, किसी भी फल को जल्दी पकाना है तो उसे मेरे साथ रख दे। अपून की जादुई गैस उसको झट से पका देगी रे। ओए लाडले, वीडियो काम का लगा ना, इसे सेव कर लेना, आगे काम आएगा रे। और शेयर भी कर दे ताकि सबको पता चले रे।